परवेश जी प्लीज़ पिकअप द कॉल। परवेश जी किसी ने आपको दिल से कॉल लगाया है। अगर आपके पास थोड़ा सा समय हो तो प्लीज़ कॉल उठाकर बात करें। मिस्टर परवेश प्लीज़ पिकअप द कॉल। परवेश जी कोई आपको याद कर रहा है, आपसे बात करना चाहता है, आपके पास कॉल लगाया है। प्लीज़ कॉल उठाकर बात करें परवेश जी। परवेश जी प्लीज़ पिकअप द कॉल। परवेश जी कोई आपको याद कर रहा है, प्लीज़ कॉल उठाकर उससे बात करें।